Assalamualaikum student of class 7. Welcome to online English class. Take out page number 123. Today we start chapter the daffodils. Daffodils means नरगिसी फूल, येलो रंग के होते हैं, ठीक है, जो आपको पिक्चर में नजर आ रहे हैं और आप ये गूगल में भी सर्च करके देख सकते हैं. आई एम एक्सप्लेनिंग समरी दिस पोएम. पहले मैं आपको इसकी समरी थोड़ी एक्सप्लेन कर दूं, इंग्लिश में भी करूंगी और उर्दू में भी, ठीक है. द पोएट, पोएट कौन है? विलियम वर्ड्सवर्थ, ठीक है. द पोएट विलियम वर्ड्सवर्थ वॉज रोमिंग वॉकिंग हेयर एंड देयर विदाउट एनी पर्पस. He was feeling himself like a cloud which floats over valley and hills. Occasionally he saw a large number of golden flowers, the daffodils near a lake under the trees. The flowers were moving and bending up and down with the movement, the light wind. It seemed they were dancing merrily. शायर बगैर किसी, शायर कौन है? विलियम वर्ड्सवर्थ, ठीक है. शायर विलियम वर्ड्सवर्थ बगैर किसी मकसद के इधर उधर आवारागर्दी कर रहा था, यानी इधर उधर घूम रहा था. वो बिल्कुल एक बादल की तरह महसूस कर रहा था जो कि वादियों और पहाड़ियों की बुलंदी पर उड़ता फिर रहा हो. अचानक उसने एक बड़ी तादाद में नरगिसी सुनहरी रंगत वाले फूल देखे जो झील के नजदीक दरख्तों के नीचे उगे हुए थे. फूल झूम रहे थे और हल्की हवाओं के झोंकों के साथ ऊपर और नीचे हरकत कर रहे थे. यूं मालूम हो रहा था कि जैसे ये फूल खुशी के आलम में रक्स कर रहे हों. The flowers were in a large number and were spread in countless rows. They looked as beautiful as the stars were rising and falling their head during their lively dance. फूल एक बहुत बड़ी तादाद में वहां पर मौजूद थे और अनगिनत कतारों में फैले हुए थे, यानी बहुत ज्यादा कतारें थी और वो ऐसे खूबसूरत मालूम हो रहे थे जैसे आसमानों में मौजूद कहकशां में सितारे दिलकश दिखाई देते हैं. झील के किनारे पर वो हजारों की तादाद में फैले हुए थे और एक सरसरी निगाह में 10,000 फूलों की मौजूदगी का अंदाजा लगाया जा सकता है. वो अपने सरों को कभी उठाकर और कभी झुकाकर अपने रक्स यानी डांस के दौरान खुशी से झूम रहे थे. The waves of the air and blooming sweet breeze also danced with the dancing of the flower. But the shining flowers danced more better than the waves, showing their happiness. The beautiful flowers and their lively company provided a lot of happiness to the poet. He looked at the flowers with the wonder and thought that the beautiful flowers had brought the wealth of pleasure. It was that pleasure which never ends. हवाओं की लहरें और मसहूर कर देने वाली हवाओं को भी फूलों के रक्स के साथ उस मंजर को भी मसहूर कुन बना रही थी. लेकिन रोशन फूलों का रक्स हवाओं की लहरों के मुकाबले में कहीं ज्यादा उनकी मुसर्रत के इजहार को वाज़े कर रहा था. खूबसूरत फूलों और मसूर कुन कर देने वाली रफाकत ने शायर को बेपनाह मुसर्रत फराम की. उसने हैरानी से उन फूलों की जानिब देखा और उसे ख्याल आया कि ये फूल उसके लिए खुशी की दौलत लेकर आए थे. ये कभी ना खत्म होने वाली मुसर्रत थी. The sight of the daffodils not only removed the poet's loneliness but also become a part of his life. This beautiful sight always remained alive in his mind whenever he thought about the scenes in his leisure time or in seriously thoughtful manner.
He enjoyed a lot because the beautiful sight of the daffodils always came with the sudden bright light into his power to see the past experience through his mind. On viewing the sight of beautiful flowers and their dancing, the poet always felt deep pleasure and found him in great comfort. नरगिसी फूलों के नज़ारे ने ना सिर्फ शायर की तन्हाई को दूर किया बल्कि ये रफ़ाकत उसकी ज़िंदगी का हिस्सा बन गई। ये हसीन नज़ारा हमेशा के लिए उसके लिए जहन में महफूज हो गया। जब भी वो कभी फारिग वक्त में ये किसी गहरी सोच के दौरान ये नज़ारा याद आ जाता तो वो लुत्फ़ उठाता, क्योंकि ये नरगिसी फूलों का नज़ारा उसके जहन के माजी में देखने की क़ुव्वत में एक चमकदार रोशनी के साथ आन मौजूद होता। उन हसीन फूलों का नज़ारा और डांस को महसूस करके, उनके यानी फूलों के डांस को महसूस करके शायर को यूँ मालूम होता कि उसे गहरी खुशी मुयस्सर आ गई हो और ख़ुद निहायत ही पुरसुकून महसूस करने लगता। ये अब आपकी समरी थी। मैं आपको इस चैप्टर को एक्सप्लेन करती हूँ ट्रांसलेशन के साथ। हम स्टेप बाय यानी वर्स टू वर्स चलेंगे, ठीक है। I wandered lonely as a cloud. Wandered कहते हैं इधर उधर घूमना, आवारागर्दी करना, ठीक है। मैं एक बादल की तरह तन्हा घूम रहा था। That floats on high o'er, o'er means over, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में o'er वेल्स एंड हिल्स। वेल्स कहते हैं वादियों को और फ्लोट्स मीन्स तैरना, जो ऊंची वादियों और पहाड़ियों पर तैरता है। When all at once I saw a crowd, जबकि अचानक मैंने एक हुजूम देखा। क्राउड मीन्स हुजूम देखना। A host of golden daffodils, नरगिसी फूलों का हुजूम। Beside the lake, beneath the trees, झील के किनारे के नज़दीक और दरख्तों के नीचे। Fluttering and dancing in the breeze, वो हवाओं में झूम रहे थे और नाच रहे थे। Continuous as the stars that shine, मुसलसल जैसे चमकते हुए सितारे। And twinkle on the Milky Way, मिल्की वे मीन्स कहकशां, कहकशां में टिमटिमाते हैं। They stretch in never ending line, वो ना खत्म होने वाली कतार में फैले हुए थे। Along the margin of the bay, झील के किनारे के साथ 10,000 saw I at a glance, एक ही नज़र में, ग्लैंस मीन्स एक ही नज़र में, मुझे 10,000 नरगिसी फूल नजर आ गए। Tossing their heads in sprightly dance, जो झूम रहे थे, खुशी से नाच रहे थे। The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. झील की लहरें भी खुशी से फूलों के साथ नाच रही थीं, लेकिन वो खुशी से चमकती हुई लहरों से बाजी ले गए थे। A poet could not but be gay, एक शायर सिर्फ खुश हो सकता है। In such a jocund company, ऐसे मुसर्रत माहौल में। I gazed and gazed but little thought, मैं उनको टुकटुकी बांधकर देखता रहा मगर बिल्कुल ना सोचा। What wealth the show to me had brought, मुझे उस मंजर ने कितनी खुशी इनायत की है। For oft कहते हैं often को, ठीक है, ये शॉर्ट फॉर्म में, फुल फॉर्म है often यानी अक्सर। When on my couch I lie, अक्सर जब मैं अपने बिस्तर पर लेटता हूँ। I vacant और in pensive mood, खाली जहन के साथ अफसुर्दा हालत में। They flash upon that inward eyes, उनका नज़ारा तसव्वुर में आ जाता है।
विच इज ब्लीस ऑफ सॉलिट्यूड, जो तन्हाई में राहत देता है, एंड देन माई हार्ट विद प्लेजर फिल्स, तब मेरा दिल खुशी से सरशार हो जाता है, एंड डांस विद द डैफोडिल्स, और नरगिसी फूलों के साथ रक्स करने लगता हूँ। आई होप आपको ये चैप्टर समझ में आ गया होगा। आपको इसकी वर्किंग PDF के ज़रिए भेज दी जाएगी। आप लोगों को वर्किंग कंप्लीट करके स्कूल में सबमिट करना है। ओके, अल्लाह हाफिज़।